मेरे बच्चों के आज़ाद करने का वक्त आ गया है। तो सुबह हो गई है, तो धूप भी निकल आई है, तो इनको आज़ाद करने। वो तो अंडों पे बैठी हुई है। ये इसका कबूतर वो एक अंडा ख़राब हो गया, इनका उठा के फेंकना पड़ेगा। ये नीचे दो बच्चे इनके खूबसूरत से माशाल्लाह, और ये दोनों खुलने के लिए तैयार। नीचे भी वो एक अंडों पे बैठी हुई है, उनका बच्चा पापा जी। और ये इनके बच्चे बड़े हो चुके हैं। आजो बाहर, आजो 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 आजो। गुड मॉर्निंग।